welcome to all. Well, you are braver than you believe, you are stronger than you seem, and you are definitely smarter than you think. So, the University School for Graduate Studies is very delighted to welcome all the new students. This induction program is one of the most important academic rituals, and that will not only initiate the new student into the intellectual arena, but will also allow the fresh students to experience the world of scholars and scholarships. So this induction program is to make you more comfortable and help you to know about the layout of the University School for Graduate Studies. CDLU has established the University School for Graduate Studies in 2021 and started following the four-year degree programs that were based on LOCF and along with the choice-based credit system that was the CBCS. So, to benefit all the stakeholders, whether it's the faculty or the students, the University School for Graduate Studies is committed to impart the students career-oriented quality education, whether it's academic knowledge, whether it's professional knowledge or technical. Well, starting on in the college, we all know, can be a bit stressful. So we have to settle you down by this induction program, which is for all of you. So, and to get you know about the various rules, the various regulations, the events and the programs that are successfully run in the University School for Graduate Studies. This induction program will surely help you to settle down in the new college environment. So while not taking much of the time, I would begin this induction program by requesting the dignitaries to please light the lamp. So for this, I would call upon stage our Honorable Vice Chancellor Sir, the worthy Registrar Sir, the Dean Academic Affairs, and the Dean University School for Graduate Studies. We welcome all on the stage to light the lamp. Thank you.
पोज कर दिया। स्टैंड अप ब्रो, स्टैंड अप, साइड वे पे साइड। Respected Dean Academic Affairs Professor S. K. Galabal, Director IQAC Professor Pankaj Sharma, Controller of Examinations Professor R. K. Sara, Proctor Professor J. S. Jagar, Chief Warden and President Schools Council Professor Mohan Varma, Program Coordinator NSS and YRC Professor Librarian Professor Selinder Singh, Dean Students Welfare Professor Vishnu Barwan, Director Youth Welfare Dr. Manju Nehra, Director UCO Professor Kapil Chaudhary, Director Public Relations Dr. Amit Sarwan, and Superintending Engineer S.K. Bridge and all other dignitaries present over here, I welcome you all from the bottom of my heart today in this induction program. I take this opportunity to welcome you all on the gracious occasion of induction program of University School for Graduate Studies, USGS. Today, we all have gathered here to celebrate
the entry of new students from school to the university who have added new hopes and new opportunities of growth to our school of higher learning, and we all welcome our newly admitted students of this session 2022-23. And it is a matter of great pleasure to formally start this induction program just now. And we are very much enthusiastic to say that in the last session, there were 182 students, and in this session 22-23, the newly admitted students are 596. It itself shows the marvelous, the excellent beginning of this university school for graduate studies under the dynamic, but not only dynamic, under the vibrant leadership of our Honorable Vice Chancellor Professor Ajmer Singh Malik. So, dear students, in this transition from school to university, you all must be having a lot of questions, aspirations, expectations, some fears, some confusions in your mind, along with the dream of shaping your career. We find ourselves very fortunate for having with us today all the dignitaries of the university holding the top academic as well as administrative positions, and have graced this occasion with their benign presence. Today, they will guide you all regarding the infrastructure, educational resources, academic, cultural, and social activities, sports activities, value-added courses, various schemes and scholarships, career opportunities, and tools of the university, and much more. And in the capacity of the Dean USGS, I want to congratulate you all for being a part of USGS, which has set a landmark in the state of Haryana by commencing 4-year degree programs in the university in the last session as a part of adopting National Education Policy 2020. So in this era of information and nanotechnology, compete with the best of your abilities in this extremely competitive world of today. Keep yourself not only fit, but fittest. As the theory of Darwin, the survival of the fittest is still more relevant today itself. Now, I would like to make you all familiar with the USGS and the university through some PPTs. Now, let us start the PPT presentation. So, this shows the very marvelous building of the University School for Graduate Studies, and it was established in August 2021. So this slide shows the vision and mission of the USGS. Next. So about USGS, so National Education Policy 2020 has provided us an impetus to the changing horizons of higher education. And under this scheme, the USGS has designed, developed, and executed the market-oriented 4-year graduate degree programs. And USGS is committed to impart career, demand-oriented, quality education, which comprises of academic knowledge and professional skills to the stakeholders as per NEP 2020. And USGS is consistently progressing towards implementing the new policy in true speed with best teaching and learning practices. So
So these are some programs which were started in the last session: BSc Mathematics, BSc Physics, BSc Data Science, BCom Banking and Insurance, BA Economics and Finance, BA Digital Journalism, and Bachelor of Library and Information Science. And these were the intake of in these programs. But in this new academic session 22-23, the number of programs has been increased. Now they become 12, and the intake is also increased this year. So this slide shows the various 4-year degree programs which are directly as per the new education policy. So the salient features of these 4-year degree programs as per NEP 2020 is that it gives us opportunity for the direct entry from school to the university, and main focus is to produce skilled professionals. There is flexible and multidisciplinary departments, and these are the faculty members which were working in the university college, and now these are the integral part of the USGS. And we are very much fortunate that in the recent advertisement of the university regarding the different types of posts, 5 regular assistant professors will be recruited in this month or the coming month. So it will be a great efforts on the part of the administration of the university and our Honorable Vice Chancellor Professor Ajmer Singh Malik ji, whose dedication shows in the works in the university. So these are the photographs of certain events which were organized in the USGS, such as Fresher Party, World Environment Day, etc. And recently we have organized in 2022 Flag March, Tree Plantation, and the Faculty Development Program under the dynamic leadership of Dean Academic Affairs, Professor S.K. Ghanawat, and Director UCO, Professor Kapil Chaudhary. So these are some newspapers cuttings in which shows the different activities which were held during the last and this session about the conference as well as environment. So this is the contact, usgs@cdlu.ac.in. Thank you. Yeah.
performance by Ankit and group. दोस्तों के लिए है, मेरे भी बहुत सारे दोस्त हैं, उन्हीं सबको डेडिकेट करना चाहता हूँ. आई होप सबको पसंद आएगी. पसंद आए तो तालियां बजा देना. Thank you.
now is the time for Punjabi folk dance Bhangra. ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਕੈਂਠਾ ਕਹਿੰਦਾ ਆ ਜੋ ਨੱਚ ਲਓ ਟੱਪ ਲਓ ਸਾਰੇ ਆ ਜੋ ਨੱਚ ਲਓ ਟੱਪ ਲਓ ਸਾਰੇ ਸੋ ਵੀ ਵੈਲਕਮ ਦ ਭੰਗੜਾ ਪਾਰਟਿਸਿਪੈਂਟਸ सबसे पहले हमारी यूनिवर्सिटी के बहुत ही सीनियर टीचर प्रोफेसर एस के गहलाव जी वॉज द डीन एकेडमिक अफेयर इन दिस यूनिवर्सिटी एंड आई एम लर्निंग अ लॉट फ्रॉम हिम बाय हिज कमिटमेंट बाय हिज सिंसियरिटी एंड The number of hours devoting to the university, that's really remarkable. And I am learning that I must also follow it. My worthy colleague, registrar of this university, Dr. Rajesh Kumar Bansalji, I found him an intelligent person and really serving this university in an effective way. After joining in this university, I have been able to feel relaxed as well as efficient in discharging the responsibility of the Vice Chancellor office. My colleague, Professor Sushil Kumarji, who is the Dean, University School of Graduate Studies. Students, I would like to tell you one thing. When we were establishing this University School of Graduate Studies, although मैं हिंदी में बोल रहा हूँ मेरे क्लीक प्रोफेसर गहलावत ने कहा था हिंदी में बोलना चाहिए भूल गया था
हेलो प्रोफेसर सुशील कुमार जी को यूनिवर्सिटी स्कूल ऑफ ग्रेजुएट स्टडीज का डीन बनाना जब हमने सेटअप किया था एट दैट टाइम हम इंडिया इंटरनेशनल सेंटर पर एक वर्कशॉप की थी डायरेक्टर आईक्यूएसी प्रोफेसर पंकज शर्मा प्रोफेसर गहलावत और कई सीनियर कोलेग हमारे साथ थे तो उनके साथ उनसे उस टाइम इस तरीके का निर्णय लिया गया था कि नई जो शिक्षा नीति है राष्ट्रीय शिक्षा नीति उसके संदर्भ में हम उसको लागू करेंगे और उसको लागू करने के को किस तरीके से लागू करेंगे उसका जो मैकेनिज्म है उस तरीके की बातों को हमने उसमें डिसाइड किया था। ये सब लोग एक नई डायरेक्शंस दे रहे हैं जो आपके यूनिवर्सिटी स्कूल ऑफ ग्रेजुएट स्टडीज से रिलेटेड है। यहाँ बैठे सभी टीचर्स जो सीनियर टीचर्स हैं अलग अलग एंटिटीज अलग अलग डिपार्टमेंट्स जो स्टूडेंट्स से रिलेटेड है चाहे वो डीन स्टूडेंट्स वेलफेयर है चाहे वो यूथ कल्चरल एंड अफेयर्स है। मैं आप लोगों को बड़े ही विश्वास के साथ और बड़ी सच्चाई के साथ एक बात कहना चाहूँगा कि चाहे आपके टीचर यूनिवर्सिटी स्कूल ऑफ ग्रेजुएट स्टडीज में है या यूनिवर्सिटी कॉलेज से जो आपके यहाँ पर ट्रांसफ़र होने जा रहे हैं और जो हमारी टीम है ये एक टैलेंटेड लोगों की टीम है और ये जो टैलेंटेड लोग हैं ये किसी भी काम को करने में समर्थ हैं। ये दो साल का पौने दो साल का मेरा जो यहाँ कार्यकाल रहा है उसमें मैंने इनके साथ पर्सनल एनकाउंटर्स के साथ या जो पर्सनल एक्सपीरियंस हैं उसके बेसिस पर मैं इस तरीके की बातें करता हूँ। इन लोगों के साथ की वजह से शायद जब मैंने ज्वाइन किया था तो 2800 स्टूडेंट्स थे इसी यूनिवर्सिटी में। अभी जैसे कि प्रोफेसर सुशील कुमार जी बता रहे थे 600 की एंट्री नहीं हुई है हालांकि उसमें से अगर हम माइनस यूनिवर्सिटी कॉलेज के स्टूडेंट्स करें जिसमें हमने एडमिशन नहीं किए तो फिर भी हमारी जो टोटल स्ट्रेंथ है इट्स अराउंड 4200 और 4300। दूसरा एकेडमिक सेशन आया है उस दूसरे एकेडमिक सेशन में इतनी स्ट्रेंथ होना इन लोगों के कंट्रीब्यूशन इन लोगों के सहयोग इन लोगों की सकारात्मक सोच के बिना संभव नहीं हो सकता था। इसलिए एक बार मैं आपको कहता हूँ इन लोगों को अप्रिशिएट करने के लिए क्लैपिंग जरूर। दूसरी बात जो मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ इन्हीं लोगों की मदद के साथ एक ट्रेडिशनल सिस्टम था एजुकेशन का 3 ईयर डिग्री कोर्स हैं फिर आप 2 साल एमए करते हैं फिर आप पीएचडी करते हैं। एक कॉन्टिन्यूटी नहीं थी एजुकेशन सिस्टम में। दूसरी बात विकास की जो भी विचारधारा है संसार में उस तरीके की विचारधारा को पढ़ाने का मैं टीचर रहा हूँ रादर अगर मैं कहूँ तो स्टूडेंट रहा हूँ। एक यूरोपियन विचारधारा थी एक अमेरिकन विचारधारा है और जो प्रीडोमिनेंट है आज के वक्त में वो अमेरिकन विचारधारा है। यूरोपियन विचारधारा 19वीं और 20वीं शताब्दी के पहले उत्तरार्ध तक थी। हमारी जो यूनिवर्सिटी सिस्टम है और हमारे यहाँ जिस तरीके की व्यवस्थाएं थी इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन से पहले प्राइवेटाइजेशन से पहले वो यूरोपियन मॉडल पर थी। थिंक टैंक नो डाउट अब भी जो इंग्लैंड की यूनिवर्सिटीज हैं उन्हीं से आते हैं लेकिन जो विचारधारा है वो अमेरिकन है और अमेरिकन विचारधारा के अनुसार अगर हम बात करें तो 4 ईयर डिग्री कोर्स जो +2 +4 और उस तरीके की जो व्यवस्था है जो हमने राष्ट्रीय शिक्षा नीति में अपने यहाँ अडॉप्ट की है उसी तरीके
अब संसार एक है, ग्लोबल विलेज कहते हैं, हमने उनके साथ इंटीग्रेट होना है, उसके साथ एकीकृत होना है। इसलिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति में एक साल के बाद सर्टिफिकेट डिप्लोमा, फिर हमारी जो डिग्री है 3 साल में। आप में से अगर कोई चाहे 3 साल में अपनी डिग्री लेके अपने जो भी ऑक्यूपेशन, जिस भी तरीके की सर्विस या जिस भी तरीके की उसमें जाना चाहता है, आपको फ्रीडम होगी। जो आप लोग यहाँ आए हुए हैं, आप अगर चाहें तो 4th साल में अपने आप को कंटिन्यू कर सकते हैं। वो रिसर्च का एक उसमें रिसर्च इंटर्नशिप या और बहुत सारे स्किल रिलेटेड, जिससे आपको प्रोफेशनल लाइफ या एकेडमिक लाइफ उसमें से आपको चूज करना होगा। उस तरीके के सिस्टम को, उस तरीके की व्यवस्था को हमने यहाँ पर प्रावधान किया है। लास्ट ईयर हम 6 एकेडमिक प्रोग्राम, 4 साल के जो एकेडमिक प्रोग्राम्स थे उनके साथ आए थे। इस बार हम 12 एकेडमिक प्रोग्राम्स की बात कर रहे हैं। आप में से कुछ स्टूडेंट्स होंगे जो बीएससी फिजिक्स में हैं, उनको कई बार लगता होगा, पिछले साल भी हम ज़्यादा एडमिशन उसमें नहीं किए थे, क्योंकि उनको ये डर है कहीं बीएससी फिजिक्स में, क्योंकि ऑप्शंस लिमिटेड हो जाते हैं कि वो फिजिक्स में ही जा सकते हैं। बट ऐसा नहीं है, फिजिक्स के लोग, दैट्स ए मदर ऑफ साइंस आई थिंक। जिसको फिजिक्स आती है वो किसी भी साइंस में, चाहे वो कंप्यूटर्स है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स है, चाहे वो नैनो टेक्नोलॉजी है, चाहे वो इंजीनियरिंग है, बहुत सारे इंटर रिलेटेड ऑक्यूपेशंस होते हैं जिसमें वो जा सकते हैं। लेकिन फिर भी उस तरीके की बातें हम उसमें रखेंगे। और आने वाले टाइम में जो लास्ट ईयर जिन्होंने एडमिशन लिया था उनके लिए भी, और जो नए साल में एडमिशन लिए, इस साल एडमिशन लिया है, उनके लिए भी हम मेजर और माइनर सब्जेक्ट्स की कंसेप्ट को इंट्रोड्यूस कर देंगे, जिसमें अगर वो चाहें तो दूसरे साइंस के जो पेपर्स हैं, दूसरे साइंस के जो कोर्सेज हैं, उनको भी वो स्टडी कर पाएंगे। इसलिए किसी भी तरीके की डर या किसी भी तरीके के संशय अपने आप में रखने की जरूरत नहीं है। इन्हीं राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार 3 बातें और उसके साथ जोड़ी हुई हैं। पहली बात है कि आपके जो भी कोर्सेज हैं वो स्किल बेस्ड होने चाहिए। आपको किसी न किसी तरीके की जो स्किल्स हैं, चाहे वो सॉफ्ट स्किल्स हैं, चाहे वो प्रोफेशनल स्किल्स हैं, आपके हर सेमेस्टर में एक इस तरीके का कोर्स जरूर होगा जो स्किल से रिलेटेड होगा। हमारे यहाँ प्रोफेसर कपिल चौधरी जी यूकॉप के डायरेक्टर हैं, उनका ऑफिस जो है इंटेंशनली आपके ब्लॉक में ही सेटअप किया गया है, क्योंकि आप लोग जो भी प्लस टू के बाद यहाँ पर आए हैं, आप उस तरीके की जो स्किल्स हैं जो ना केवल आपको ऑक्यूपेशंस में, आपके प्रोफेशन में हेल्प करेंगी, बल्कि अपनी लाइफ की क्वालिटी और लाइफ को सस्टेन करने में भी मदद करेंगी, उस तरीके को हम इनकॉर्पोरेट करेंगे। और उस तरीके की स्किल का, इस तरीके का सिस्टम कि वो आपकी रेगुलर एकेडमिक प्रोग्राम्स को भी अफेक्ट न करें, उस तरीके की व्यवस्था हम इसी सेमेस्टर से इंट्रोड्यूस करने जा रहे हैं। इसके अलावा 2 बातें, एक वैल्यू एडिशन का कोर्स, हम कुछ वैल्यू एडिशन कोर्स है जिसके माध्यम से, क्योंकि हमारा जो परिवार की व्यवस्था है वो एक नए सिरे पे नए तरीके के उसके ट्रेंड हैं। हो सकता है कि आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनके पेरेंट्स दोनों ही सुबह नौकरी पर चले जाते होंगे या अपने ऑक्यूपेशन पर चले जाते हैं। हालांकि सिरसा इस मामले में थोड़ा सा खुशकिस्मत है कि ज्वाइंट फैमिली सिस्टम है, कि पेरेंट्स कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके के सिस्टम को, जो पेरेंट्स हैं वो एजुकेट कर रहे हैं, संस्कार शायद उनको दिए जा रहे हैं। लेकिन हमारे मोबाइल में, सब पे होगा मोबाइल, आपस में बात नहीं करते, मोबाइल से बात करते हैं, उस तरीके की व्यवस्था है। तो ऐसे सरकमस्टांसेस में हम अपने देश की जो भी मूल्य हैं, वैल्यूज़ हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल हैं, लीगल वैल्यूज़ हैं,
फैमिली की वैल्यूज है, सोशल वैल्यूज है, उस तरीके के कोर्सेज, कोई 10-12 कोर्सेज हम लेके आएंगे और हर सेमेस्टर में वो कोई एग्जाम से रिलेटेड नहीं होंगे, कुछ उस तरीके की स्टोरीज होंगी, कुछ उस तरीके की शिक्षा होगी जिसको जानना बहुत ज़रूरी है। आने वाले टाइम में वो उस तरीके की जो बातें हैं, आपको किसी तरीके की डिप्रेशन, आपको किसी तरीके की अकेलेपन, उस तरीके की बातों को डील करने में, उनको उनसे निमटने में आपको शायद मदद करेगी। तीसरा जो आस्पेक्ट है खासतौर पर आप लोगों के लिए, वो है स्पोर्ट्स और एनसीसी एनएसएस का प्रोग्राम। एनएसएस के कोऑर्डिनेटर भी आपकी बिल्डिंग में हैं, एनसीसी की नहीं है। हमारे पास लड़कियों की एनसीसी है, उसमें 50 सीट्स है हमारे पास। आप में से कोई एनसीसी में आना चाहें तो प्रोफेसर डॉक्टर रचना है फिजिक्स की, वो कोऑर्डिनेट करने के लिए अभी शुरू की हैं और हम उसमें थोड़ा हमें वक्त लग रहा है कि एक उस तरीके का कोऑर्डिनेटर चाहिए जिसको एनसीसीसी सर्टिफिकेट की वो जो है उसके पास एनसीसीसी सर्टिफिकेट हो। फिर भी आप डॉक्टर रचना से मिलके अगर आप चाहते हैं अपने आप को एनरोल करना और उस तरीके की लाइफ में इंटरेस्टेड हैं तो उन चीज़ों के बारे में हम आपको वो प्रोवाइड करेंगे। आपकी जो बिल्डिंग है उसकी बेसमेंट पे बहुत सारी जगह पड़ी है, उस जगह को हम इंडोर स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ के रूप में डेवलप करने की कोशिश करेंगे। नो डाउट हमें समय लगेगा, काफ़ी समय लगेगा, क्योंकि सरकार जो है वो आहिस्ता आहिस्ता चलती है, इसके एक प्रोसीजर होते हैं, कंट्रोल मैकेनिज्म होते हैं, उनकी वजह से उस तरीके की दिक्कतें ज़रूर आती हैं, लेकिन डेफिनेटली आपको इस एकेडमिक ईयर में उस तरीके की सभी जो फैसिलिटीज़ हैं वो आपको मुहैया करा दी जाएंगी। इसके अलावा भी आपकी बगल में, बिल्डिंग के बगल में हम एक स्टूडेंट एक्टिविटी सेंटर बना रहे हैं। नो डाउट साल लग जाएगा उस काम को बढ़ने के लिए, लेकिन अभी यहाँ आप 3-4 साल हैं तो उसमें जो स्टूडेंट एक्टिविटी सेंटर होगा, कैंटीन नहीं है आपकी यूनिवर्सिटी में, 1-2 कैंटीन थोड़ी थोड़ी सी चल रही हैं, आप बैठ के बात कर सकते हैं, कल्चरल एक्टिविटीज़ उस तरीके के जो भी आपको फैसिलिटीज़ है वो सभी दे पाएंगी, ताकि आप एक स्टूडेंट्स की जो कम्युनिटी लाइफ है उसको जीस के उस तरीके के काम को कर सकें। जैसा प्रोफेसर सुशील कुमार जी ने बताया कि उनको बिल्डिंग मिलने जा रही है पूरी, अभी मैडम आरती यहीं बैठी होंगी, अगर मैं हाँ भर लूँगा तो वो जाते ही मेरे रूम में आएंगी और पूछेंगी कि ऐसा क्यों किया। तो अभी उस तरीके की नहीं है, बट आई प्रोमिस यू कि जैसे ही ऑल्टरनेट अरेंजमेंट हो जाएंगे आपको स्पेस की कमी नहीं रहने दी जाएगी और वो आपकी बिल्डिंग है, आपका उस पर अधिकार रहेगा। क्या होगा क्या नहीं होगा, उसमें जो एक साइड में लैब हैं, बहुत बड़े बड़े रूम्स हैं, हॉल हैं, उन सब में कंप्यूटर लैब हम सेटअप कर रहे हैं, तो इसलिए आपको किसी भी तरीके की किसी भी फैसिलिटी की, आपके टीचर अच्छे हैं, लैब फैसिलिटीज़ आपके पास होगी, आपके जो फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है वो सभी चीज़ें आपके पास होगी। किसी भी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में इस तरीके की बातों का होना और ख़ास तौर पे सिरसा में बहुत बड़ी बात है। आप लक्की हो कि आप यूनिवर्सिटी में तब एंटर हुआ जब इस तरीके की फैसिलिटी आपको मुहैया कराई जा रही है। एक सवाल और मैं आपसे ज़रूर करूँगा, ये तो नहीं मालूम आप इस यूनिवर्सिटी में आपने एडमिशन क्यों लिया, लेकिन मैं आपके उस जो भी आपका डिसीजन है यहाँ आने का मैं उसको अप्रिशिएट करता हूँ और आप सभी का चौधरी देवलाल यूनिवर्सिटी में आने पर बहुत स्वागत भी करता हूँ। मैं एक ऐसा व्यक्ति हूँ, जब मुझे नौकरी की तलाश थी तो मैं कॉलेज में ढूंढना चाहता था,
मालूम नहीं वो मेरी किस्मत थी या बदकिस्मत थी, मुझे कॉलेज में नौकरी नहीं मिली, मुझे यूनिवर्सिटी में मिली। मैंने बहुत बार कोशिश की कि मैं यूनिवर्सिटी छोड़ के जाऊँ, किसी कॉलेज में चला जाऊँ। रीजन में कॉलेज में बड़ी आराम की ज़िंदगी है, सोशल साइंस के टीचर के लिए तो और भी है, 3-4 क्लास पढ़ाई, अपना 2-4 बातें की, इधर चाय पी उधर चाय पी, थोड़ी सी राजनीति की, जाके घर सोए और बीबी की सेवा की, अपना जिंदगी। लेकिन मुझे नौकरी नहीं मिली, मुझे नौकरी यूनिवर्सिटी में मिली। जब मैंने हाथ पैर मार के देख लिया और यूनिवर्सिटी में हुआ, तो मैंने सोचा कि यूनिवर्सिटी क्यों बेहतर है। आप लोगों ने भी कॉलेज की बजाय यूनिवर्सिटी को प्रेफर किया, हो सकता है एक कारण हो कि आप 4-year डिग्री कोर्स में आना चाहते थे, एक दूसरा कारण भी हो सकता है, कोई अट्रैक्शन थी। क्या अट्रैक्शन से, मैं जानता हूँ, उस बातों को आपसे शेयर जरूर करूँगा। और वो अट्रैक्शन है, फ्रीडम है, यहाँ पर आपको बड़े बच्चों के साथ, छोटे बच्चों के साथ, सभी से डील करने की बात आती है। आपको उन अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में पता लगता है, उन ट्रेंड्स के बारे में पता लगता है, उन फैशन्स के बारे में पता लगता है। फैशन कोई ड्रेसेस के ही नहीं होते, लाइफस्टाइल्स के भी होते हैं, एकेडमिक्स के भी होते हैं, पॉलिटिक्स के भी होते हैं। तो वो जो ट्रेंड्स हैं उनके बारे में सबसे पहले जो बातें आती हैं वो यूनिवर्सिटी में आती हैं। जब मैं यूनिवर्सिटी में नौकरी लगा था, आज सीनियर सिटीजन हूँ, तो जब मैंने किसी को कहा मुझे यूनिवर्सिटी में नौकरी मिली, तो मेरे से 10-11 साल बड़े हैं, 10-15 साल बड़े होंगे, उन्होंने कहा तो एक काम तो से आपने कमा ही लिया कि सारी उम्र आप जवान रहेंगे। मैं आज भी टीनेजर हूँ क्योंकि आपसे बात कर रहा हूँ। एक टीचर की ये जिम्मेवारी होती है, टीचर तभी सक्सेसफुल होता है जब वो अपने बच्चों के साथ, अपने स्टूडेंट्स के साथ, उनके मेंटल लेवल पर आकर बात कर सके, उनको गाइड कर सके। ये बातें जो मैं आपके साथ कर रहा हूँ, मैं अपनी प्राइवेट लाइफ में इतना बढ़िया नहीं हूँ, लेकिन ये मेरी प्रोफेशनल लाइफ है। मैंने आपको क्या अच्छा लगेगा, उसको अच्छा लगे और उस तरीके से परोसना मुझे भी आता है। एक टीचर को आना भी चाहिए, आपको भी आना चाहिए, तभी आप सक्सेसफुल हो सकते हैं, अदरवाइज प्रोफेशनली यू कैन नॉट बी कॉम्पिटेंट एनफ। तो इस यूनिवर्सिटी में आने से आपको पहली बात जो मिलती है वो फ्रीडम मिलती है, दूसरी बात मिलती है कि आप अपने पीयर ग्रुप से, कितने लोग हैं जिन लोगों से 600 हो आप एक ही क्लास में, अलग अलग तरीके के हो सब लोग, किसी में कोई अच्छाई है तो दूसरे में कोई और अच्छाई है, इतनी बातें कहाँ सीख पाते हो। कॉलेज में इस तरीके की अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती, घूमने फिरने का स्पेस नहीं मिलता, इंटरेक्शन करने के प्लेटफॉर्म नहीं मिलते, यूनिवर्सिटी में मिलते हैं। यूनिवर्सिटी में आपके टीचर आपको देख के ये नहीं कहते कि आप क्या कर रहे हो, कोई टोकता नहीं, कोई बोलता नहीं, कोई सिखाता नहीं, आप अपने आप से सीखते हो, और जो लोग अपने आप से सीखते हैं वो अपना भला और बुरा जानते हैं। इसलिए इस तरीके की बात, इस डिसीजन के बारे में जो मैं आपको कहूँगा कि बहुत ही बढ़िया या बहुत ही बढ़िया डिसीजन है, और हम आपका यहाँ वेलकम करते हैं। सवाल था इस यूनिवर्सिटी में नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, बच्चे, मैं अब बच्चे की बात कर रहा हूँ, 600 हैं, कुछ और भी हैं, 400 के आसपास और हैं, 1000 ऐसे बच्चे हैं जो अपनी बिल्कुल यंग एज में हैं, एक टेंडर एज में हैं, मैच्योर स्टूडेंट्स नहीं हैं, पीजी के स्टूडेंट्स नहीं हैं। कितना बढ़िया कॉम्बिनेशन है कि बड़े बच्चे भी हैं और छोटे बच्चे भी इसी यूनिवर्सिटी में हैं। एक और बात जो इम्पोर्टेंट है कि आप डिफरेंट सोशल और इकोनॉमिक बैकग्राउंड से हो। हम इस यूनिवर्सिटी में इस तरीके का सिस्टम क्यों डेवलप करना चाहते हैं, उसका कारण था बहुत सारे जो बच्चे हैं, खासतौर पर गर्ल्स,
हालांकि हमारी यूनिवर्सिटी में जेंडर पैरिटी की कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहे वो टीचर्स हों, चाहे वो वर्किंग एम्प्लॉयज़ हों और चाहे पर स्टूडेंट्स हों, ऑलमोस्ट 50-50 हैं, मेजॉरिटी में हैं। बट पॉसिबल कैसे है, क्योंकि सिरसा में की यूनिवर्सिटी है। क्या आप में से सभी लड़कियां बाहर जाके पढ़ने के लिए आपके पेरेंट्स अलाउ करते? मुश्किल है ये बातें। दूसरा, आप में से कुछ बच्चे बॉयज भी होंगे जो अपनी इकोनॉमिक कंडीशंस की वजह से बाहर नहीं जा पाते। तो ऐसे सरकमस्टांसेस में अगर यूनिवर्सिटी आपके सिरसा में है और सिरसा में उस तरीके की अपॉर्चुनिटीज है कि सभी तरीके की शिक्षा और क्वालिटेटिव एजुकेशन, जो कि सभी, चाहे वो स्पोर्ट्स थी, कल्चरल एक्टिविटीज थी, एनसीसी थी, वैल्यू एडिशन कोर्स थे, स्किल बेस्ड कोर्सेज थे, ये सभी, और लैब फैसिलिटीज, अगर उस तरीके की फैसिलिटीज आपको प्रोवाइड कर दी तो डेफिनेटली आप उससे बहुत कुछ अपने आप को डेवलप कर पाओगे, इन अपॉर्चुनिटीज के बारे में समझ पाओगे, जो आप में जो कैपेबिलिटीज है उनके अनुसार से उन प्रोफेशंस को आप चूज कर पाओगे। ये फैसिलिटी ये यूनिवर्सिटी देने जा रही है और पिछले 2 साल से लगातार, चाहे कोविड की सिचुएशन थी, लेकिन यहाँ की फैकल्टी, यहाँ के टीचर उस प्रकार की एजुकेशन को प्रोवाइड करने के लिए निरंतर प्रयासरत हैं। इसलिए आपका जो डिसीजन है यहाँ आने का और यहाँ पर एडमिशन लेने का, वो वाकई में काबिले तारीफ है। हम कंपटीशन में नहीं आना चाहते, हम लीड करना चाहते हैं, और मैं आप स्टूडेंट से भी अपेक्षा करता हूं कि आप यहां पर पढ़ लिख कर लीड करना सीखें, किसी के कंपटीशन में नहीं, अपनी लाइन को इतना लंबा खींच दें कि आपके साथ कंपटीशन में आने वाले जो लोग हैं वो मिनिमम रह जाएं, बहुत पीछे रह जाएं। उस तरीके हम आपको एम्प्लॉयमेंट नहीं प्रोवाइड कर पाएंगे, क्योंकि हम एम्प्लॉयर नहीं हैं। हम आपको एम्प्लॉयमेंट के लिए एम्प्लॉयमेंट के लिए जो कैपेबिलिटी चाहिए उस तरीके की कैपेबिलिटीज जो हैं वो डिवेलप करेंगे। यू कॉप में प्रोफेसर कपिल चौधरी जी एम्प्लॉयबिलिटी टेस्ट वगैरह रेगुलर कराते हैं, एक बाहर की प्राइवेट एजेंसीज के साथ हमने कोलाबरेट किया हुआ है, उस तरीके की बातों को हम कराएंगे। एक और बात मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ, क्योंकि आप यंग हो, टैलेंटेड हो, आपके पास टाइम है, जैसे कि डॉक्टर राजेश कुमार बंसल ने, जो रजिस्ट्रार है, उन्होंने भी कहा था, हालांकि मुझे मैथमेटिक्स नहीं आता लेकिन अल्फा वो एज को रिप्रेजेंट कर रहे थे और बहुत अच्छा फार्मूला सजेस्ट किया था। तो वो जो एज है वो आपके फेवरेबल है, और हम यहाँ पर एक यूनिवर्सिटी जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन सेंटर सेटअप कर रहे हैं, जो सिविल सर्विसेज के लिए, खासतौर पर यूपीएससी के लिए बहुत ही प्रेरणादायक होगा, गाइडेंस प्रोवाइड करेंगे, आपको पढ़ाएंगे नहीं। हमारे 2 टीचर्स को उस काम के लिए हमने लगाया हुआ है, उनको कहा हुआ है कि जो आपके उसमें यूपीएससी के एग्जामिनेशन में 4 जनरल स्टडीज के पेपर आते हैं और 1 इंग्लिश का एस्से का पेपर आता है, उस तरीके की उनमें किस तरीके से आप तैयारी करें, आप कौन कौन से एकेडमिक रिसोर्सेज को कंसल्ट करें, वो वक्त लगेगा, उसमें 2-3 महीने से पहले वो तैयार नहीं हो सकता। अभी पिछले 10-15 दिन पहले एक मीटिंग मैंने उन लोगों के साथ की थी, अब वो उस काम को किस तरीके से कर सकते हैं। नो डाउट हमारे पास टीचिंग फैकल्टी की शॉर्टेज है, खासतौर पर रेगुलर जो टीचिंग फैकल्टी है, तो उन सर्कमस्टांसेस में हम थोड़ा सा अपने आप को लिमिटेड रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी हमारे पास है, लेकिन आने वाले टाइम में उन बातों को भी हम दूर कर देंगे। तो उस तरीके की भी अपॉर्चुनिटी आपको देंगे, और वो भी इस तरीके से कि वीकेंड क्लासेज होगी, वीकेंड का मतलब संडे नहीं होगा, फ्राइडे सैटरडे को हम इस तरीके की आपको एक फ्रीडम देंगे कि आप अदर देन योर रेगुलर एकेडमिक प्रोग्राम, वहाँ पर भी अगर कोई अपॉर्चुनिटीज है उसको आप टैप कर सको या उस तरीके की बातों कर सको। बहुत सारी बातें मैंने शायद आपको कह दी हैं, लेकिन एक बात और मैं आपको कह के जाऊँगा, जो मेरा प्राइमरी पर्पज़ था यहाँ आने का, और वो प्राइमरी पर्पज़ ये था
यूनिवर्सिटी 19वें साल में है। यहाँ पर जो स्टूडेंट्स हैं, यहाँ पर जो लिमिटेड रिसोर्सेज रहे, यहाँ का जो संस्कृति रही, कई तरीके की चीज़ें हैं। नो डाउट हम चौधरी देवलाल यूनिवर्सिटी में हैं और चौधरी देवीलाल जी के जो आदर्श हैं वो जो भी आम जनों के लिए बहुत भलाई की बातें उन्होंने की हैं, शायद इस देश को ही नहीं, इस प्रदेश को ही नहीं, बल्कि इस देश को दो तीन मामलों में मैं उनको बहुत अग्रणी मानता हूँ। पहली बात तो ये है कि राजनीतिक चेतना आम जन तक, आम व्यक्ति तक पहुँचाना का काम उन्होंने किया है। पिछले दिनों में डायरेक्टर यूथ वेलफेयर ने उस तरीके की एक नाटिका भी उनके जन्मदिन के उपलक्ष में यहाँ पर रखी थी, हो सकता है कि आप भी, आप लोगों ने भी उनको देखा हो, तो उस तरीके की बातें हैं। दूसरी एक बात जो बहुत इम्पोर्टेंट मुझे लगती है कि एक सम्मान देना ओल्ड एज लोगों को, जो हम ओल्ड एज पेंशन की कंसेप्ट है, आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ कि 1964 में वर्ल्ड लेवल पर ओल्ड एज पेंशन की शुरुआत की गई थी, लेकिन कितने लोगों को मिलती थी? सारे राज्य में 8-10 लोगों को। लिमिटेड सा बजट आता था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, क्योंकि जो इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर कमिटमेंट की जाती हैं तो उन नीतियों को, उन कार्यक्रमों को लागू करना जरूरी था, लेकिन उन्होंने इस तरीके की बातों को, लोगों के उन चीज़ों को समझ के सारे देश में लागू हैं, न केवल देश में बल्कि विदेश में भी सोशल सिक्योरिटी का, हालांकि हमारे से पहले है हम उन चीज़ों को, बट एट द टाइम संसार बिल्कुल आइसोलेटेड था, हम एक दूसरे के बारे में नहीं जानते थे, लेकिन उन चीज़ों के बारे में उन्होंने किया। और तीसरी जो बात थी, खास तौर पर स्टूडेंट्स जो बसेज में आते हैं, मैं स्टूडेंट था, मेरा ख्याल है कि प्री यूनिवर्सिटी में था, स्ट्राइक की थी स्टूडेंट्स ने, हमारे पीछे भी पुलिस भागी थी, हम भी भागे थे, दीवारें कूद दी थी हमने भी, लेकिन चौधरी देवीलाल जी उस टाइम चीफ मिनिस्टर होते थे, तो उन्होंने कहा कि कंसेशन देना तो पूरा देना, सिर्फ 4 टिकट की जो बात थी वो तो उनके टाइम पे की थी। तो इस तरीके के काम के ये यूनिवर्सिटी उनके नाम पर है, उस तरीके की बातों को हम करते हैं, लेकिन साथ में कुछ राजनीतिक गतिविधियाँ समाज को कुछ ज़्यादा ही तंग नहीं कर रही हैं। कोविड में भी स्टूडेंट्स स्ट्राइक करते रहे, मेरा पुतला फूंकते रहे, ऑनलाइन एग्जामिनेशन की डिमांड करते रहे, डिप्लोमेटिकली मैंने उनको डाइवर्ट भी किया, कुछ लोगों ने दिया भी, जो वैसे पास नहीं हो सकते थे ऑनलाइन पास कर दो, हमारे पास भी बहाना था पीछा छुड़ाने का। तो इसलिए आप लोग सभी फीस दे के पढ़ते हैं, हम तो मुफ्त में पढ़े हुए लोग हैं, 10 रुपये 15 रुपये इतने रुपए में पढ़े हुए हैं, 5 पैसे में भी पढ़े हुए हैं, 10 पैसे में भी, ये फीस थी हमारी। आप सोचते होंगे किस जमाने का आदमी आ गया हमें सिखाने के लिए। वास्तविकता ये है कि पैसा कमाना सबसे मुश्किल काम है, आप लोग फीस दे के आते हो, अपनी क्लासेज अगर आपकी लगती हैं तो आप क्लासेज लगाइए, आपको बहुत सारे लोग आएंगे, आपके स्टूडेंट्स होंगे जो आपके साथ में होंगे, वो बहकाएंगे, चलो वाइस चांसलर के नारे लगाएं, नारे लगाना बहुत अच्छा लगता है, खास तौर पर वाइस चांसलर के भी, टीचर्स के भी लग जाते हैं। डिमांड क्या होगी? डिमांड वही होगी जो जिनसे, और जो भी होंगे स्टूडेंट्स नहीं होंगे, या दूसरी बार उन्होंने एडमिशन लिया होगा, कुछ लोगों को तो और कोई जगह नहीं है, एक में ले लिया एडमिशन फिर दूसरे में सही, तो मैंने उनकी एज थोड़ी कर्टेल कर दी थी, सबने स्ट्राइक कर दी, मानना पड़ा, लेकिन थोड़ी सी लगा के गए। एक 60 साल का व्यक्ति है, एक में आ गया, दो में आ गया, कहता है कि मुझे कम दिखाई देता है,
मुझे 4 घंटे दिया जाए एग्जामिनेशन में अपीयर होने के लिए। फिर आप पढ़ क्या रहे हैं, किस लिए पढ़ रहे हैं, किसी एक आदमी की सीट को क्यों खराब कर रहे हैं। मुझे मैं सिफारिश भी करा ली, जब सिफारिश करवाने का आया करने के बाद कहता मुझे एडमिशन दो या ना दो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मेरा जवाब था क्यों तो अपना टाइम खराब कर रहा है, क्यों मेरा कर रहा है, क्यों उस व्यक्ति का काम खराब किया, टाइम खराब किया जिससे आपने सिफारिश कराई। क्या कहोगे, ये एक यहाँ की राजनीतिक संस्कृति भी है, आप उससे परहेज करना। आपको अपने 3 साल 4 साल में पढ़ के कहीं अच्छे प्रोफेशन में जाना है, अच्छे काम करने हैं, इस यूनिवर्सिटी का नाम रोशन करना और अपना नाम रोशन करना। मैं आप लोगों को बहुत सिंपल सा एक्सपीरियंस अपनी ज़िंदगी का बता सकता हूँ। आपको एक्सलेंट होना है, किसी भी फील्ड में होना है। अगर आप एक्सलेंट नहीं हो पाए तो आप कंपटीशन में रह जाएंगे, अगर आप एक्सलेंट हो जाएंगे तो आप लीडर बनते रहेंगे। तो आपने उन स्टूडेंट्स साथियों से थोड़ा सा चौकन्ने रहना। सिर्फ स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स नहीं, कुछ ऐसे भी टीचर आएंगे जो पढ़ाते नहीं हैं, हालांकि आपके कॉलेज में ऐसे नहीं है। यही बात मैं सुनना चाह रहा था कि जो ऐसे टीचर हैं उनको कहो पढ़ाएं, लेकिन वो आपको पढ़ाएंगे नहीं, वो कहेंगे कि ये गलत हो रहा है तुम्हारे साथ, वो गलत हो रहा है। सीधे नहीं कहेंगे, वो कहेंगे आपके जो भी जो बच्चे रहे, जिस बच्चे को स्टूडेंट मतलब क्लास नहीं लगानी है, जिसको इंटरनल असाइनमेंट में ज़्यादा नंबर चाहिएंगे, उस तरीके के लोगों के माध्यम से करेंगे। आपके बराबर में एक लॉ डिपार्टमेंट है, उसमें कुछ स्टूडेंट्स हैं इस तरीके के, हर रोज मेरे ऑफिस में आ जाते हैं। आप किस लिए आए, कि जिसके साथ आया, यही अपनी बात नहीं कह सकता। तो आप लोगों से बड़ी सिंपल सी और सीधी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपका टीचर नहीं पढ़ाता है तो आप अपने हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, डीन आपके हैं, आप उनको जरूर बड़े प्यार से बात कहें और वो आपकी क्लास डेफिनेटली लेगा। मुझसे कहने की उस काम के लिए जरूरत आपको नहीं पड़ेगी, क्योंकि कई बार होता है कि क्लास ना लेने से किसको पता लगता है। पढ़ाना बहुत मुश्किल काम है, बहुत ही मुश्किल है, तो इसलिए आप उस तरीके की बातें जरूर रखना। और लास्ट की बात कर रहा हूँ, हिलने लग गए हो कि अब और नहीं सुन सकते, बहुत होगी। लास्ट की बात ये है, अगर आपकी कोई भी जायज समस्या है, नॉट इन ग्रुप्स, एक एक करके मेरे ऑफिस में जब भी आओगे, 9:30 बजे आ जाता हूँ और 5 बजे तक डायरेक्ट एंट्री है। मेरा स्टाफ किसी भी स्टूडेंट को नहीं रोकता, ना रजिस्ट्रार साहब के यहाँ किसी को मनाई है और ना मेरे यहाँ कोई मनाई है। इसके अलावा आपके जो डीन है और डीन एकेडमिक अफेयर्स, सब आपके लिए जब भी आओगे आपकी बात सुनने के लिए तैयार है। लेकिन एक माहौल पैदा करना, स्ट्राइक मत करना, स्ट्राइक अगर करोगे तो हासिल किसी और को होगा, और सीधे अगर आप बात करोगे तो हासिल आपको होगा। तो इन्हीं शब्दों के साथ दोबारा से फिर मैं आप लोगों का स्वागत करता हूँ। करता हूँ कि आप अपना और यूनिवर्सिटी का नाम रोशन करोगे, एक टीचर को ये सबसे बड़ी खुशी होती है। थैंक यू वेरी मच। प्रेरक उद्बोधन और इन आशीर्वचनों के लिए अगुआ होते हुए भी सतत सहयोगी होकर नित्य सह पथिक की भांति रहने के लिए पुनः